الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Brothers and sisters, I am attempting to do the Jummah khutbah in English, so please forgive me for my mistakes. Today's topic, the importance of Dawah in Islam. Allah Azza wa Jal says in Quran, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Let there arise out of you a group of people inviting to all that is good and enjoying al-ma'roof and forbidding al-munkar, and it is they who are the successful. Surah Al-Imran. Ayyuhal Muminun, in our innate nature, Allah Azza wa Jal has given us the ability to know what is good and what is evil. We like goodness and dislike evil, but this primary instinct is not sufficient to guide us in the very many complex aspects of our life on this earth. Hence, in His mercy, He has sent down messengers, peace be upon Him, with clear guidance to help us live our life in peace and harmony. This is also necessary because we are accountable for our conduct to Allah Azza wa Jal on the Day of Judgment. We could plead ignorance if we did not know what the right path was. This is explained in the Holy Quran as follows. رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنْزِرِينَ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا Messengers as barriers of good news as well as of warning, in order that mankind should have no plea against Allah after the coming of messengers, and Allah is ever all powerful, all wise. Surah An-Nisa, verse number 164. Each messenger was sent to his own people so that he would explain the message to them in their own language. But the prophethood of Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, was twofold. He was sent down to the people of Arabia as well as to all humankind. As he was the last prophet and messenger, the responsibility of conveying the message of Allah to all humanity till the end of time rests on this ummah. Allah Azza wa Jal says in Al-Baqarah, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا Thus we have made you a just and the best nation that you be witnesses over mankind, and the messenger, peace be upon him, be a witness over you. Thus protect the message and its continuous propagation. Allah Azza wa Jal has undertaken two vital steps. First, that the Holy Quran will be preserved from corruption till eternity. Allah says in Surah Al-Hijr, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Verily it is we who have sent down the zikr, I mean the Quran, and surely we will guard it from corruption. Second,
there will always be at least one group in this ummah that will stand firm on deen and convey the message of truth. Brothers in Islam, thus dawa is not just one of the many good deeds to be undertaken, but it is rather the prime responsibility of this ummah. Allah Azza wa Jalla says in Surah Ali Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. You are the best of people ever raised up for mankind. You enjoin al ma'ruf and forbid al munkar, and you believe in Allah. In the process of dawah, there are three factors involved: the message, I mean dawah, the messenger, I mean da'i, and the addressee, I mean mad'uv. What is the message? A very simplistic way to say this is become a true Muslim. What is the difference between being a Muslim and becoming a Muslim? Being a Muslim indicates self-satisfied passivity, whereas becoming a Muslim shows the dynamic and ceaseless struggle. Becoming a Muslim has two implications. First, to invite oneself to surrender to the will of Allah Azza wa Jal, as explained in the Quran, Surah Fussilat, ayah, verse number 33. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مَنْ مِنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. And who is better in speech than he who says, my Lord is Allah, and then stands firm and invites people to Allah and does righteous deeds and says, I am one of the Muslims. Second, to invite the whole of society to live in submission to the will of Allah Azza wa Jal. These two processes continue simultaneously. Who is the messenger? Every Muslim is a da'i. You have to try and change your personality to adopt the character of da'i in your daily life. Some people say that if we ourselves are sinners or not good Muslims, then how can we invite others to goodness? Some people make an excuse that they are not learned enough to do dawah. Remember, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said, convey from me, even if it is one ayah, ballighu anni walau ayah. One of occasion of his last Hajj, he told the assembled companions to convey his message to those who were not present there. Thus, we see from the lives of our noble Sahaba that they conveyed this message to the furthest corners of the earth. Who is the addressee? Every single non-Muslim is a potential Muslim. Thus, there are around 4.5 billion of them in the world. Each individual is different. Hence, we should approach him in an appropriate manner. Ali ibn Talib radiallahu ta'ala anhu has made a very perceptive remark. You should try to remember this. He said, there are desires and inclination in people's hearts. Someone's they are ready to listen and someone's they are not. Try to enter hearts when they are inclined to listen, because the affairs of hearts are such that if they are forced, they become blind and refuse to accept. Brothers in Islam, thus we have to know the psychology of our addressees. It is
essential and we respect their feelings and avoid hurting their dear and emotional attachments. Then there are different aspects of the same thing. You should try to follow the easy way. It is narrated about the Prophet, peace be upon him, that if there were two options open to him, he always chose the easy one. You have to choose the appropriate time and place to present your message. Of course, the message has to be varied according to the competence of the addressee. If you see people are getting bored, you should stop. If someone argues, do not try to win the argument, thus humiliating him. Stop and give him time to think. You should realize that dawah is a long and tiring process. You cannot achieve success very quickly. It needs lots of patience and perseverance. Even then, it may not bring any result. Thus, people often give up in despair. But you should realize that your responsibility is only to convey, and you cannot change people's hearts if they do not want change to themselves. It is only Allah Azza wa Jal who can give guidance to whom He wishes. If you study the lives of the prophets, you will see many of them failed to change the hearts of their own family. Nuh alayhi salatu wasalam preached for 950 years, yet his wife and son did not accept Islam. So did the father of Ibrahim, peace be upon him, the wife of Lut, peace be upon him, and Abu Talib, uncle of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, remained unaccepting of Islam. Let us pray that Allah Azza wa Jal may make us realize our duty of doing dawah and give us iman and courage so that we take up this task. Ameen. Hazrat e Girami Qadr, Islam hamara deen hai. Duniya se paigambar aane band ho gaye hain, ab koi naya nabi nahi aayega. किसी नबी के सहाबा नहीं आएंगे. अब ये दीन दुनिया के आखिरी कोने तक, दुनिया के हर एक इंसान तक पहुंचाने की जिम्मेदारी मुसलमानों की है. हर एक मुसलमान दाई है, दावत देने वाला है, और उसकी अपनी जिम्मेदारी है कि वो इस्लाम को आगे पहुंचाए. मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन रात एक किए हुए थे कि मैंने दीन आगे पहुंचाना है. कई दफा जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम कुरान सुनाते, वही लेकर आते, अल्लाह के नबी जल्दी जल्दी उसको याद करते, कहीं ऐसा ना हो कि मैं रब का कुरान, जो अल्लाह ने मुझे वही की है, उसमें से कोई चीज भूल जाऊं और मैं आगे ना पहुंचा सकूं. लेकिन नबी अलैहिस्सलाम को रोका गया, ए नबी, जिनको हम दाई बना देते हैं, जिनको हम पैगंबर बना देते हैं, जिनको हम दावत देने की जिम्मेदारी दे देते हैं, ए नबी, हम उनकी भी हिफाजत करते हैं, हम उनकी इज्जत की भी हिफाजत करते हैं, हम उनकी जान की भी हिफाजत करते हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, हम ये काम करेंगे. और ये काम उन्होंने फिर करके, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करके दिखाया. एक एक लफ्ज महफूज कर दिया कुरान का, एक एक लफ्ज, एक एक हरकात और सकनात अल्लाह ताला ने महफूज करके आज तक उसको कायम और दायम रखा. और ये बात भी याद रखें, मेरे नबी का एक एक लफ्ज आज तक जिंदा है, मेरे पैगंबर का एक एक अमल आज तक जिंदा है, मेरे नबी की एक एक सुन्नत आज तक जिंदा है. क्यों? कि ये मेरे अल्लाह की हिफाजत में है. अल्लाह ने दीन का जिम्मा लिया था, अल्लाह ने उसकी हिफाजतों का जिम्मा लिया था.
जब नबी नहीं आएगा तो दीन कैसे जाया हो सकता है, जब किसी नए नबी ने नहीं आना है तो दीन के अंदर तब्दीलियां कैसे हो सकती हैं। वो दीन अपनी जगह पर मौजूद है, कोई ढूंढने वाला ढूंढे तो सही, कोई उसको आगे पहुंचाने वाला पहुंचाए तो सही। हम यहां पर आ गए, हमने समझा तिजारत करना हमारी जिम्मेदारी है, हमने समझा यहां पर दुनिया कमाना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन हम भूल गए कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके मानने वालों ने दीन आगे पहुंचाने में हद कर दी। एक सहाबी हैं, मौत का आलम है, मौत के करीब हैं, जानकनी का आलम है, जान निकल रही है, और वो सहाबी अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह का एक फरमान सुना रहे हैं और हदीस सुना रहे हैं। पास खड़े हैं बेटे, पास खड़े हैं खानदान के लोग, सुनने वाले कहते हैं हजरत क्या है, सारी जिंदगी आपने दीन की दावत दी है, ये एक बात अगर आप ना भी सुना सके, ये एक हदीस अगर आप ना भी सुना सके तो फिर क्या हो जाएगा। वो आगे से कहते हैं कि ये मेरे पास हदीस मेरे नबी मोहम्मद की अमानत थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी की अमानत थी, मैं इसको आगे ना पहुंचा सकूं कल क़यामत के दिन मैं अपने नबी को जवाब क्या दे सकूंगा, मैं अपने नबी को क्या बताऊंगा कि मैं तेरी हदीस अपने दिल में लेके आ गया था, तेरी हदीस तेरा पैगाम मैंने अपने तक ही महदूद रख लिया था। ये मेरे अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम का ये जज्बा था। और मेरे भाइयों ये बात याद रखना, ये जिस तरह से मैंने पहले बयान किया है कि हर बंदा ये समझता है कि मैं गुनहगार हूं मैं दावत कैसे दे सकता हूं, मैं पापी हूं मैं दावत कैसे दे सकता हूं। इसका मतलब यह है कि पहले पैगंबराना सिफतें पैदा की जाए, पहले हर एक को वली और मुत्तकी और परहेजगार बनना पड़े और फिर जाके वो अल्लाह के नबी का दीन आगे पहुंचाए। नहीं नहीं, हो सकता है कई दफा तुम इस जिम्मेदारी का एहसास करो और तुम्हें यह बात अपने दिल में महसूस हो कि मैं अल्लाह के नबी का दीन आगे पहुंचा रहा हूं, तो तुम्हें अपने आप में वो नजर आए कि ये जो मैं बात आगे पहुंचा रहा हूं इस पर मैं खुद अमल करता हूं कि नहीं करता, उसे खुद अमल करने की तौफीक मिलेगी। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि इन्ना लिल्लाहि इंदा कुल्ली बिदअतिन कीदुन बिहाल इस्लाम वलियन मिन औलियाही यज़ुब्बु अन्हा, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया पर जब भी कोई बिदअत पैदा होती है, जब भी इस्लाम के खिलाफ कोई अमल जिंदा होता है, जब भी इस्लाम के खिलाफ कोई अमल पैदा होता है, तो कायनात का रब एक दावत देने वाले को खड़ा कर देता है जो उसके खिलाफ खड़ा होकर ऐलान हक करता है कि यह बात मेरे नबी मोहम्मद की बात नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह पैगाम मेरे नबी मोहम्मद का नहीं है। वह यंतिकु बिअलामातिहा, वो बातें करता है उसकी अलामतें बताता है कि यह बिदत है, ये दीन के अंदर एक नई बात है। फक्तनिबू हुजूर तिलकल मवातिन, ऐसी जगहों पर जाया करो, इन जगहों पर जाके वो दीन की बातें सुना करो और उसको गनीमत जाना करो। वो तवक्कलू अल्लाह, और अल्लाह रब्बुल इज्जत पर अपना तवक्कुल कायम रखो। इब्ने मसूद ने ये बात कही और इमाम इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, फरमाया मकाम दावती लल्लाही अशरफ मकामाती लिताबुद, इबादत करने के अल्लाह की बंदगी इख्तियार करने में सबसे बेहतरीन मुकाम जो है वो ये है कि तुम अल्लाह के दीन की दावत को आगे पहुंचाओ, अल्लाह के नबी की दीन की दावत आगे पहुंचाओ, ये मुकामात बंदगी में सबसे आला मुकाम है। और इब्ने कय्यम कहते हैं फदावत इल्लाह ताला हिया वजीफतुल मुरसलीन वअत्बाअहुम, कि ये अल्लाह के दीन की दावत आगे पहुंचाना ये पैगंबरों का वतीरा है, ये पैगंबरों का काम है और उनके मानने वालों का काम है, उनके पैरोकारों का मुकाम है। वहुम खुलफा उर रुसुल फी उममिहिम, वो उनकी उम्मतों में उनके खलीफे हैं। वन्नासु तबअउहुम, और लोग उनकी पैरवी करते हैं। वल्लाहु सुभानहु कद अमरा रसूलहु अन युबल्लिगा मा उन्ज़िला इलैहि, अल्लाह ने अपने पैगंबर को यह हुक्म दिया है कि जो आप पर वही नाजिल की गई है आप इसको आगे पहुंचाएं, आप इसको आगे भेजें। वह ज़माना लहू हिफ्ज़ुहु व इस्मतुहु मिनन्नास, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबरों की जिम्मेदारी लगाई कि तुम दीन आगे पहुंचाओ, तुम्हारी जान की और तुम्हारी इज्जतों की हिफाजत में रब करूंगा।
मैं रब करूंगा। दाई सच्चे दिल से दावत देने वाला, दुनिया का उसे कोई फिक्र नहीं है, दुनिया की उसे कोई परवाह नहीं करनी चाहिए, दुनिया की उसे कोई परवाह नहीं करनी चाहिए कि मैं ये दीन आगे पहुंचा रहा हूं, ये मैं दीन की दावत आगे लेके जा रहा हूं। फरमाया अल्लाह ताला उसको उसको हिफाजत में रखता है। वह हाकज़ल मुबल्लिगून अनहु मिन उम्मतिही, ऐ दुनिया के दाई हजरात, ऐ दुनिया पर दावत देने वालों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारा मुकाम भी वही बनाया है जो रब ने पैगंबरों का मुकाम बनाया था, क्योंकि तुम पैगंबरों की दावत लेके आगे जा रहे हो। तुमने कुरान को आगे पहुंचाना है और तुमने अपने नबी के दीन को आगे पहुंचाना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी एक हदीस मिले आगे पहुंचाना तुम्हारी जिम्मेदारी, मेरी एक बात तुम तक पहुंचे आगे पहुंचाना तुम्हारी जिम्मेदारी। नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये पैगाम दिया तो सहाबा किराम का अमल ये था, दुनिया के कोने कोने में चले गए, तिजारत लेकर गए, ताजर बन के गए, लेकिन उनकी जुबानों पर मेरे नबी मोहम्मद का दीन चल रहा था, मेरे रब का कुरान चल रहा था, उनका अमल बताता था। वो झूठ नहीं बोलते थे, वो सच की तिजारत करते थे, वो सच के साथ तिजारत करते थे और कारोबार करते थे। जाओ ये एशिया के बहुत सारे अगले श्रीलंका तक के इलाकों को उनकी हिस्ट्री उठा के देख लो, वहां पर कोई लड़ाई के जरिए तलवार के जरिए इस्लाम नहीं गया, वहां कोई लश्कर नहीं पहुंचे, वहां अगर गए हैं तो ताजर लोग गए हैं। और उन ताजर लोगों को ये मलेशिया और इंडोनेशिया की तारीख उठा के देख लो, सिर्फ ताजर लोगों की तजारत की वजह से वहां दीन फैला है और आज तक वहां पर दीन कायम है, आज तक वहां दीन कायम है। इंडोनेशिया के अंदर, मलेशिया के अंदर पिछले हफ्तों में जिन्होंने मेरे नबी के दीन में मिलावटें की, जिन्होंने मेरे नबी के दीन के साथ बिगाड़ किया और अपने आप को मुसलमान भी कहते रहे, जिन्होंने हसन हुसैन के नाम पर अपने आप को इस्लाम का बड़ा बड़ा पैरोकार कहलाने की कोशिश की, इंडोनेशिया और मलेशिया के अंदर उन पर उनको बैन किया गया, उनको कहा गया नहीं हमारे नबी मोहम्मद का सच्चा दीन ये नहीं था, वही दीन सच्चा था जो सहाबा इकराम लेकर आए थे, और उन्होंने उनको बैन किया। मेरा कहने का मकसद क्या है, इमाम बुखारी की हिस्ट्री उठा उठा के देख लो, इमाम बुखारी बुखारा से निकलते हैं, समरकंद जाते हैं, समरकंद से निकलते हैं, अफगानिस्तान, खारान, ये सारे इलाके, ईरान, तेहरान के इलाके, ये अरब के इलाके, मिस्र के इलाके, मक्का मदीना की बस्तियां, ये सारी इनकी खाक छानते रहे, किस चीज के लिए कि मुझे मेरे नबी मोहम्मद का दीन मिले और मैं उस दीन को आगे पहुंचा सकूं। आखिर पर थक हार के जब बुखारा की बस्ती से भी निकाल दिए गए, ये नहीं है कि ये दीन पहुंचाते रहे और इन्हें किसी ने कुछ नहीं कहा, ये नहीं है, धक्के देते रहे लोग, धक्के देते रहे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। लेकिन जो अल्लाह के सच्चे बंदे होते हैं ना, रब उनके लिए लोगों के दिलों में मोहब्बतें भी पैदा कर देता है। इमाम मुस्लिम एक मजलिस में बैठे हैं, उस वक्त का एक आलिम इमाम बुखारी के खिलाफ बातें करता है, इमाम बुखारी के खिलाफ बातें करता है उस वक्त का एक आलिम। इमाम मुस्लिम उठते हैं, उसका जितना पढ़ा पढ़ाया था ना सारा पलंदा उसके सामने फाड़ के उस मजलिस से निकल जाते हैं कि तू उस बुखारी के खिलाफ बातें करता है जिस बुखारी ने मेरे नबी मोहम्मद के दीन की हिफाजत का जिम्मा लिया हुआ है, जो उस दीन को मुसफा कर रहा है, जो उस दीन को आगे पहुंचा रहा है, तू उस बुखारी के खिलाफ। और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह जिनका आज नाम है इमाम बुखारी के बाद दुनिया के तख्ते पर हदीस की हिफाजत में, जिनका इमाम बुखारी के बाद सबसे बड़ा नाम है वो इमाम मुस्लिम है, वो इमाम बुखारी को कहते हैं एक दफा हजरत इजाजत तो दें, इजाजत तो दें, जिन पाओ ने मेरे नबी का दीन पहुंचाने के लिए जगह जगह गए हैं, जिन पाओ ने जगह जगह की खाक देखी है, जिन पाओ ने जमीन की धरती पर चल के मेरे पैगंबर का दीन आगे पहुंचाया है और उसका उसको इकट्ठा किया है, मेरा जी चाहता है मैं उन पाओ को बोसा दूं। इमाम बुखारी को कहते हैं मेरा दिल करता है मैं उन पाओ को बोसा दूं कि जो पाओ चले हैं इस चीज के लिए कि वो अल्लाह के नबी का दीन आगे पहुंचाते रहे हैं। और मेरे भाइयों, मेरी ये आज की बातों का खुलासा यही है कि ये दीन हम यहां सिर्फ तिजारत करने के लिए नहीं आए हैं। और मुझे माफ रखना, मुझे माफ रखना, गर तुम्हारी तबाह नाजक में ये बात गिरा गुजरे तो मुझे माफ रखना कि महज तिजारत के लिए जाना और दीन की नीयत रख के ना रखना दिल में, ये अल्लाह के यहां, नबी के दीन के यहां, अल्लाह के यहां ये नाजायज है, ये जायज नहीं है।
अपनी नीयतें तब्दील कर लो, अपने अपने अंदाज तब्दील कर लो। तुम महज तिजारत और ताजर बन के नहीं आए हो, तुम नबी के दीन के दाई बनकर भी आए हो, तब तुम्हारा यहां रहना ठीक बनता है कि तुम अल्लाह के नबी के दीन को भी आगे पहुंचाओगे। ये दावत तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये दावत आगे। औरत है तो तब, मर्द है तब, बच्चा है तब, बूढ़ा है तब, सबकी ये जिम्मेदारी है। एक एक बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुनी है उसको सही तरीके से समझ के आगे लोगों तक पहुंचाओ। अपना किरदार ऐसा बनाओ, अपना अखलाक ऐसा बनाओ, अपने रवैये ऐसे बनाओ, अपनी शक्लें ऐसी बनाओ कि लोग वो दरमियान में चल रहे हों तो पता चले कि ये और नहीं है, ये मेरे नबी मोहम्मद के मानने वाले हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब यरूशलम फतह हुआ है ना, तो उन्होंने एक आखिरी चाल चली। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जब फतह किया है, उन्होंने आखिरी चाल चली, इनको गुमराह करो। किस तरीके से? कि नंगी औरतों को इनके रास्ते पर खड़ा कर दो, बरहना औरतें इनके रास्तों पर खड़ी कर दो ताकि इनके ईमान जाया हो जाएं। और वो अल्लाह के नबी के मानने वाले थे, वो सच्चे पैरोकार थे। जब वहां से गुजरे, लिबास फौजियों वाला, लेकिन निगाहें नीचे झुकी हुई हैं कि उनकी तरफ निगाहें भी नहीं उठी, उनकी तरफ निगाहें भी नहीं उठी। फ्रांस की तारीख के अंदर यह बात लिखी हुई है कि उन्होंने एक डेलीगेशन भेजा कि तहकीक करो कि वजह क्या है, ये लोग किस लिए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और अल्लाह के नबी का दीन आगे क्यों फैलता चला जा रहा है। तो उन्होंने कहा कि ये इसलिए आगे बढ़ते जा रहे हैं कि इन्होंने बरहना जिस्मों को भी देखना गवारा नहीं किया है, इनके कान कुरान से आशना है, इनकी निगाहें इस्मत और हया की बांधियां हैं, इनकी औरतें बापर्दा औरतें हैं। हमें इस तरह का मुसलमान बनना पड़ेगा और फिर हम अल्लाह के यहां जाके कह सकेंगे कि हाँ अल्लाह, हम तेरे नबी मोहम्मद के मानने वाले हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दीन आसान नहीं है, ये मुसलमान कहलाना आसान नहीं है। चुमी गोयम के मुसलमान बलरजम के दान मुश्किलाते ला ला रा। इकबाल ने ऐसा नहीं कह दिया था कि जब मैं कहता हूं कि मैं मुसलमान हूं तो मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो जाती है, मेरा जिस्म लर्जा बरंदाम हो जाता है, इसलिए कि मैं जानता हूं कि मुसलमान कहलाने के अंदर मुश्किलात कितनी आती है। मेरे भाइयों, हम एक दावत देने के लिए नहीं कि तुम दावत दो जाके, हम सिर्फ ये कहते हैं कि दावत के दीन के प्रोग्राम सुनने के लिए जमा हो जाओ, हमारे पास उसके लिए निकालने का वक्त नहीं है। हमारी हम कहां पहुंच गए हैं, हम किस स्टेज पे खड़े हैं? एक एक बंदे को जाके कहना पड़ रहा है कि यहां पर उलामा आ रहे हैं, यहां पर आलमे इस्लाम के जय्यद उलामा आ रहे हैं, यहां पर उनकी जिंदगियां जिनकी बीत गई हैं दीन इस्लाम को आगे फैलाने में, वो यहां आ रहे हैं, आओ उनको सुनो तो सही। और हम कहते हैं कि हमारे पास वक्त नहीं है। हम कहते हैं मौलवी साहब, ये तेरी जिम्मेदारी है। हम कहते रहे, कल क्यामत के दिन भी फिर यही कहेंगे कि हमारे पास वक्त नहीं था, हमारे पास वक्त नहीं था, हमारे पास वक्त नहीं था। और मेरे भाइयों, कल 13 अगस्त है, हमारी मस्जिद में एक अजीमुशान कॉन्फ्रेंस फजाइले साहबा के उनवान पर मुनक्कद हो रही है। मैं किसको जाके कहूं, मेरी मस्जिद के इतने नमाजी ही कल जमा हो जाए तो मुझे बाहर के ही किसी को जाके कहने की जरूरत ही नहीं। लेकिन क्या करूं, दिल उस वक्त दुखी हो जाता है कि जब बाहर से लोग सुनने के लिए आ जाते हैं और मेरे हैलीफैक्स के लोग सुनने के लिए नहीं आते। मुझे बताओ तो सही, अबुल कलाम आजाद ने कहा था, मेरी आवाज समंदरों से भी आगे जा रही है, मशरक को मगरब तक जा रही है। टेक्नोलॉजी की वजह से आज मेरी आवाज दुनिया के कोने कोने तक फैल रही है, लेकिन मुझे इतना तो बताओ कि तुम्हारे कानों से तुम्हारे दिलों का कितना फासला है जहां मेरी आवाज नहीं जा रही। मुझे बताओ तो सही, मैं किस तरीके से कहूंगा, मेरे पास कौन से अल्फाज हैं कि मैं तुम्हें बताऊं कि अल्लाह की कसम हाफिज मसूद आलम हाफिजाहुल्लाह, जब उनका नाम आता है ना पाकिस्तान में, तो अल्लाह की कसम लोग सैकड़ों मील का सफर करके उनकी बातें सुनने के लिए जाते हैं कि मैं हम वहां पर जाएं कि ये अल्लाह का वली वहां पर बोलेगा, जिसकी बातें दिल से निकलती हैं और दिल पर असर करती हैं।
कल उनका भी खिताब होगा, कल उनका भी यहां पर लाइव खिताब होगा। कल प्रोफेसर मौलाना जफरुल हसन मदनी, पीस टीवी के अजीम स्कॉलर, और जिन लोगों को लाखों डॉलर के इवज वहां पर वो लोग हायर करते हैं कि एक एक दरस दे दो, वो हमारे पास आ रहे हैं, हम मुफ्ते में उनको सुनने के लिए तैयार नहीं है। हमारा कुछ कुछ लगता नहीं है, हमारा कुछ खर्च नहीं आता, हम फिर भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। मैं कैसे कहूंगा मेरी माए और बहने, क्या ये उनकी जिम्मेदारी नहीं बन रही है? क्या ये उनको एहसास नहीं है कि कल इतने बड़े उलमा आ रहे हैं और हम अपने अपने हलका अपने हलके में अपनी जानने वालियों में इस बात को पहुंचाएं कि इस वक्त को जाया नहीं करना है और इस मौके को हाथ से नहीं जाने देना है। मैं करिया करिया गया, मैं बस्ती बस्ती पहुंचा, मैंने मुख्तलिफ इलाकों में जाके उनको कहा, उन्होंने कहा हम आएंगे, लेकिन अल्लाह की कसम में मुझे किसी जगह पर जाके कहने की जरूरत ना होती अगर आप लोग मेरा साथ देते इस दीन की दावत को सुनने के लिए, इस दीन की दावत को आगे पहुंचाने के लिए। अली इब्ने अबी तालिब को मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली तेरे हाथ से एक इंसान राह हिदायत पा गया, कयामत के दिन के लिए तेरी निजात के लिए वही काफी है। एक बंदा, एक इंसान हिदायत की राहों पर पहुंचा, तेरे लिए वही काफी है। तो कल 4 बजे से लेकर मगरब तक इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम है यहां पर फजाइले सहाबा, और मैंने अपने भाइयों से, कमेटी से, इंतजामिया से मिलकर इस चीज का फैसला किया है कि हर आलिम की सिर्फ एक मौजू पर, एक ही टॉपिक पर गुफ्तगू नहीं करेगा। किसी को टॉपिक दिया है कि सहाबा भी ताजर थे, हम भी ताजर हैं, हम भी ताजर हैं, हमारी और उनकी तिजारत का फर्क क्या है? किसी को टॉपिक दिया है, प्रोफेसर याया साहब इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि सहाबा इकराम के ईमान की बुलंदियां क्या थी। जफरुल हसन मदनी इस टॉपिक पे बात करेंगे कि सहाबा इकराम का उम्मते मुसलमा के लिए मनहज क्या है, उनका तरीकाकार क्या है। इंग्लिश में टॉक होगी, सहाब हुसैन गुफ्तगू करेंगे इस बात पर कि यूथ के लिए सहाबा इकराम रोल मॉडल्स किस तरह से हैं। कौन सुनेगा? ना कोई इंग्लिश सुनने वाला आता है, ना कोई उर्दू सुनने वाला आता है। मैं किसको कहूं और मैं किससे गिला करूं? मेरे भाइयों, मेरी आज मेरी बातों से नाला ना हो जाना, नाराज ना हो जाना, ये मेरे दिल की एक आवाज है। मुझे ये एहसास है कि अगर इस बस्ती में रहने वाला एक इंसान भी हिदायत की राह पर चल गया तो मैं रब के सामने कह सकूंगा कि अल्लाह मैं तेरे दीन को पहुंचाने की पूरी कोशिश करता रहा, और ये मेरी निशानी और ये मेरी अलामत है, ये इसको मैं लेके आया हूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, इसको मैं लेकर आया हूं। और मेरे भाइयों, इसी तरह से कल यहां जो सबसे बड़ा एजाज इस मस्जिद को मिलने वाला है कि मुअज्जिन मस्जिद नबवी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद का वो मुअज्जिन अशेख अय्याद अशुकरी हाफिज़हुल्लाह ताला, वो कल इस मस्जिद में जिनकी आवाज, जिनकी आजान मस्जिद नबवी में गूंजती है, वही आजान कल आपकी इस मस्जिद में गूंजेगी इंशाअल्लाह। क्या इससे बड़ा कोई एहसास है? जिस जगह पर बिलाल हबशी कभी आजान दिया करते थे, उस जगह पे जिसकी जिम्मेदारी और जिसका एहसास है, वो कल यहां हमारी मस्जिद में खिताब भी करेंगे और आजान भी देंगे। आओ सुनने के लिए, एक एक को बुलाओ, अपनी अपने दोस्तों को बुलाओ, अपने अहबाब को बुलाओ। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। अकुलु कौली हाज़ा, आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد कमा सल्लैता अला इब्राहिम वाला अल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद वाला अल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम वाला अल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। वो किसी ने कहा था ना कि ज़ुबान मन तुर्की व
ज़ुबान यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दानम, कि मेरे सुनने वाले की आवाज़ ज़ुबान तो तुर्की है और मुझे तुर्की बोलना आती नहीं है। मैं उनके लिए भी ये ऐलान कर दूँ कि जो मेरी उर्दू ज़ुबान नहीं समझते, ब्रदर्स वी आर होल्डिंग अ कॉन्फ्रेंस ऑन कंपेनियंस टुमारो सैटरडे 13 अगस्त स्टार्टिंग एट 4 PM। वी रिक्वेस्ट ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स अटेंड, ब्रिंग देयर फैमिलीज, वी विल प्रोवाइड फूड एंड रिफ्रेशमेंट्स इंशाल्लाह। वी आर फॉर्चुनेट दैट वी हैव द मुअज्जिन फ्राम मस्जिद नबवी टुमारो, डॉक्टर अय्याद अश-शुकरी, हु विल लीड मगरब सलाह। प्लीज़ ब्रिंग योर फैमिलीज एंड फ्रेंड्स टुमारो फ्राम 4 o'clock। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन। अलहम्दुलिल्लाह।